एचपीएसएससी ने 817 एग्ज़ाम के लिए एक नोटिफिकेशन जारी किया है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है आपके लिए। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। हम एग्जैक्टली बात ये भी करेंगे कि इसका रिज़ल्ट कब तक आएगा 817 जूनियर ऑफिस असिस्टेंट आईटी। उससे पहले दोस्तों कुछ एक साइंस दिए हैं एचपीएसएससी ने, हमीरपुर बोर्ड ने। सैम्पल कॉल लेटर टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए इन्होंने शो किया है यहाँ पे। तो ध्यान देना, जब आप इस रिज़ल्ट का अच्छे से देखेंगे कि रिज़ल्ट आ चुका है तो आपके घर में बाय पोस्ट ये आएगा। इसमें क्या होगा, कहाँ से आया है, ये कहाँ आया है, आपका एड्रेस होगा पूरा, आपका सब कुछ एड्रेस होगा, जैसे कि एप्लीकेशन नंबर होगा, रोल नंबर होगा, 817 में जो भी था। और यहाँ पे जो भी पोस्ट नेम होगा, जैसे जूनियर ऑफिस असिस्टेंट 817 आईटी, तो यहाँ पे लिखा होगा। ये क्लर्क का इन्होंने सैंपल बताया है, लेकिन जब आप जूनियर ऑफिस असिस्टेंट आईटी की बात करेंगे तो यहाँ पे ये लिखा होगा। और डेट बताई जाएगी कि किस डेट को आपका टाइपिंग स्किल टेस्ट होगा पोस्ट कोड के लिए और कितने बजे होगा, टाइम होगा, और यहाँ पे एचपीएसएससी के बारे में जानकारी होगी। तो सेम ऐसा ही आपको सब कुछ देखने को मिलेगा आपके कॉल लेटर के ऊपर, जो टाइपिंग के लिए आपका होगा रिजल्ट के बाद। एग्जैक्टली यहाँ पे ये लिखा होगा कि आप एडमिट कार्ड जो है उसको लेके आएंगे और डाउनलोडेड हो और पूरा उसमें इंफॉर्मेशन वगैरह भरी हो तो आप टाइपिंग दे सकते हैं। लेकिन मेरी आप सभी से विनती है, हमारे काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको ये काफ़ी लेट पहुंचता है। सपोज़ करो कि 1 जुलाई को आपका टाइपिंग टेस्ट है और 1 जुलाई तक ये नहीं पहुंचा, तो रिज़ल्ट अगर आपने अच्छे से देख लिया है कि कब इसके लिए टाइपिंग होगी, क्योंकि रिज़ल्ट के बिल्कुल नीचे वहाँ पे बताया होता है कि इतनी तारीख को अब टाइपिंग होगी। तो आप हमीरपुर बोर्ड पहुँच जाओ, एचपीएसएससी हमीरपुर पहुँच जाओ, वहाँ आपको ये मैनुअली वो देंगे और वहाँ आप भर के इस फॉर्म वगैरह को अच्छे से प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है, और भरें खुद और फिर वहाँ पे जाएं। ऐसा ना हो कि आप वेट ही करते रहें कि हमारी टाइपिंग होगी, उसके लिए ये एडमिट कार्ड आएगा तब हम जाएंगे। तो आप पहले ही चले जाओ, यानी कि जिस तारीख को आपकी टाइपिंग है उसी दिन पहुँच जाओ हमीरपुर जाके, बिना एडमिट कार्ड के ही। वहाँ उनसे बात करो, वो आपको निकाल के देंगे प्रिंट आउट। वहाँ पे आप सारा इंफॉर्मेशन भरना और उपस्थित हो जाना उस टाइपिंग टेस्ट में। तो स्पीड इंग्लिश के लिए 30 वर्ड्स पर मिनट और हिंदी के लिए 25 शब्द प्रति मिनट। आगे हम ये भी देखेंगे कि आपको कैसे कैसे कैलकुलेट करना है, कितनी मिस्टेक्स आपको माफ़ होंगी, कितनी टाइपिंग की स्पीड होनी चाहिए, पूरी जानकारी आपको इसमें मिलने वाली है। अंत तक देखिएगा। ये फॉर्म आपको अच्छे से भरना है, फ़ोटोज़ वगैरह लगाना है आपको यहाँ पे। यहाँ पर सिग्नेचर्स वगैरह होंगे आपके, जो इन्विजिलेटर है और सुपरिटेंडेंट जो भी होगा। अब दोस्तों यहाँ पे ध्यान देना, ये चीज़ आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इन्होंने इसीलिए वेबसाइट के ऊपर इसको अपलोड किया है ताकि आप अच्छे से कैलकुलेट कर सकें सब कुछ। तो कैसे कैसे स्पीड को मेज़र किया जाता है दोस्तों, टोटल जितने भी आपने वर्ड्स टाइप किए हैं 5% उसका आपको आपको माफ़ होगा, ठीक है, गलती एरर जो है वो माफ़ होगी। यहाँ पे ध्यान देना, पेनल्टी आपको पड़ती है अगर आपने 2 वर्ड्स जो हैं एरर किया है तो 10 स्ट्रोक्स की पेनल्टी आपको पड़ेगी, ठीक है। और यहाँ पे कैसे कैसे अब काउंट करना है आपको इन्होंने बताया है। टोटल आपने कितने वर्ड्स काउंट किए हैं, टाइप किए हैं, 316। अब दोस्तों कितनी मिस्टेक्स आपने करी हैं, 23। तो क्या होगा, 5% 316 का, तो ये लगभग लगा लो 16, ठीक है। जो आपने 316 यहाँ पे टाइप किए हैं उसमें से 16 जो है उसको आप माइनस कर लो, तो उसके बाद फिर जो बच जाएगा, जैसे अभी 7 एरर्स आपके बच गए तो उनको 2 से गुना कर दिया जाएगा, क्योंकि जितनी ज़्यादा मिस्टेक्स आप करते हो उतना ही आपको घाटा होता है। इसलिए टाइपिंग सीखते टाइम ये ध्यान रखें कि आपकी मिस्टेक्स ना हो, एरर्स ना हो। तो उसको 2 से इन्होंने गुना कर दिया है, तो फिर उसको क्या किया है, 316 जो आपने टाइप किए थे टोटल उसमें से 14 को माइनस किया है और बटा 10 कर दिया, क्योंकि 10 मिनट आपको मिलेंगे, ठीक है। तो आपकी 30.2 वर्ड्स पर मिनट ये स्पीड आई है। तो इस तरीके से मेजर करना है आपको जो भी आप टाइप कर रहे हो उस स्पीड को। आगे हम सैंपल भी दिखाएंगे आपको कि कैसा कैसा टाइपिंग के लिए आएगा आपके पास, जो मिलेगा पैराग्राफ मिलेगा।
यहाँ इन्होंने बताया था कि कम आपने अगर मिस्टेक्स करी हैं तो आपका जो टाइपिंग है इतनी इफेक्टेड नहीं होती है। जब आप ज़्यादा मिस्टेक्स करते हो, जैसे 316 वर्ड्स आपने टाइप किए, 30 मिस्टेक्स कर दी, तो 16 यानी कि 5% आपको माफ़ कर देंगे ये मिस्टेक्स, लेकिन 14 बच गई। 14 जो बची हैं मिस्टेक्स, उनको 2 से इन्होंने गुना कर दिया है तो 28 बन गए। तो 316 माइनस 28 और बटे 10, तो आपकी स्पीड 30 से कम हो गई, लगभग 29 आई। तो इससे आपको काफ़ी घाटा पड़ेगा, तो मिस्टेक्स आपको नहीं करनी है ज़रा भी। सैम्पल पेपर देख लेते हैं कैसा आएगा। इसको आप प्रिंट आउट भी करवा सकते हैं, ठीक है। आपको बता दूंगा कि इसका कहाँ लिंक मिलेगा डाउनलोड करने का। तो 30 वर्ड्स पर मिनट, 10 मिनट्स में आपको 300 से ज़्यादा वर्ड्स टाइप करने हैं और ये इंग्लिश में होगा। और इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं, ध्यान से पढ़िएगा, क्योंकि आपको पहले ही दे दिया जाएगा कुछ टाइम ये, तो इंस्ट्रक्शंस वगैरह सारी पढ़ लेना, इस पैराग्राफ को पहले ही पढ़ लेना अच्छे से, फिर बाद में टाइपिंग के टाइम काफ़ी आसानी होगी। तो इधर पैराग्राफ दिया रहता है और इधर स्ट्रोक्स दिए रहते हैं। जैसे ये पूरी लाइन है, अगर इसमें सपोज करिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, अगर 14 वर्ड्स हैं तो इसमें 97 स्ट्रोक्स हैं। बस ऐसे ही देखना, स्ट्रोक्स के ऊपर ही हमीरपुर बोर्ड काम करता है। तो इसको जब आपने पूरी तरह से टाइप कर लिया और लास्ट में फिर 329 वर्ड्स आपने टाइप किए होंगे, ये वहाँ पे शो हो जाएगा। और साथ में कितने स्ट्रोक्स आपने वहाँ पे लगाए हैं तो ये भी शो हो जाएगा, क्योंकि लास्ट में सब कुछ दिया रहता है। अगर ज़्यादा मिस्टेक्स करी होंगी तो उसमें से जब वर्ड्स पर मिनट स्पीड काउंट की जाएगी, मेज़र की जाएगी, तो आपको उसमें घाटा पड़ेगा। अगर आपने मिस्टेक्स कम करी होंगी तो आपको कोई उसमें नुकसान ज़्यादा नहीं होगा। सेम इसी तरह अब हिंदी का भी है, क्योंकि काफ़ी सारे अभ्यर्थी हिंदी में भी वहाँ पे टंकण गति अपनी देखेंगे। तो यहाँ पे हिंदी में भी दिया गया है ये पैराग्राफ, और सेम यहाँ पे भी आपको स्ट्रोक्स देखने को मिलते हैं, मात्राओं का भी एक स्ट्रोक होता है। तो अब आपको ये डाउनलोड कहाँ से करना है? आपको दोस्तों HPSSC की वेबसाइट के ऊपर जाना है, लेटेस्ट नोटिफिकेशन के ऊपर जाना है। वहाँ पे इन्होंने टाइपिंग स्किल टेस्ट सैंपल के बारे में लिखा हुआ है, वहाँ क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेना है। और ऐसे ही इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन के लिए आपको इन फ्यूचर भी हमारे चैनल के साथ बने रहना है, ठीक है। अगर कोई भी आपका डाउट हो, कोई क्वेरी हो, कोई क्वेश्चन हो, तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं सीधा, क्योंकि कमेंट आप नहीं कर पाएंगे इस वीडियो में। जय हिंद, जय हिमाचल।